से आते हो। ये मृत्यु है स्वीकार मुझे, पर धर्म को ना झुकने दूंगा। मेरे पिता के माथे पर मैं तिलक कभी हार का ना लगने दूंगा। वो सूर्यास्त तक लड़के निहत्था वीर गति को प्राप्त हुआ। उस अभिमन्यु के आगे आज पूरा कुरुक्षेत्र था झुका हुआ। काका श्री, मेरे पिता से कहिएगा मैंने उनके नाम पर लांछन नहीं लगने दिया। और मेरी माता से कहिएगा कि मैं मरते समय भी पराजित नहीं हुआ।